यूपीपीएससी ने आरओ को लेकर फिर से एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है, तो डरिए मत, पोस्टपोन होने का नहीं है। इसमें जो कुर्ती देव फॉन्ट लिया जाता था ना टाइपिंग में, अब मंगल फॉन्ट भी एक्सेप्ट किया जाएगा। तो दोनों में से अगर आप जो भी कर सकते हो एक्सेप्ट किया जाएगा। अब आपके मन में सवाल होगा, तो क्या आरओ के लिए भी टाइपिंग होगी? नहीं, सिर्फ एआरओ में टाइपिंग होती है और ओ लेवल चाहिए होता है। आरओ में कोई टाइपिंग नहीं है, कोई ओ लेवल नहीं है, तो डरिए मत। जो एआरओ के लिए भी एलिजिबल है, अपना टाइपिंग प्रैक्टिस करिए, उसको एक और मौका मिल गया। मतलब कुर्ती देव मंगल, इसमें दोनों ही में काम है। बचे हुए दिनों में जितना ज्यादा अच्छे से आप रिवीजन कर सकते हैं, तो एससीएस का रिवीजन मटेरियल शॉर्ट नोट्स है, एकदम टू द पॉइंट चीजें हैं उसमें, सिर्फ उसको पढ़ना है, ढूंढना नहीं पड़ेगा इंपॉर्टेंट को। टेस्ट सीरीज क्विज, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, सारे सवाल यहीं से फंसेंगे आपके। टेस्ट और क्विज को जरूर लगाइए, आपकी लगातार प्रैक्टिस होगी, नए नए सवाल, हर तरीके के सवाल कैसे करने, उनसे भी आप डेली सामना करेंगे।